बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। अक्सर इंजन में ये प्रॉब्लम होता है कि बाइक के टैपर्स जो हैं अचानक से बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लग जाते हैं और बार बार इस तरह का इशू जो है वो रिपीट होता है। अगर बार बार इस तरह का इशू रिपीट हो तो ये किस चीज़ का प्रॉब्लम होता है और इसको कैसे ठीक किया जा सकता है। जब भी इंजन रीबिल्ड करें, एक तो आपने पुश रॉड जो हैं वो चेक करने हैं। अक्सर औक़ात देखने में आपको पुश रॉड जो हैं वो ठीक नज़र आ रहे होते हैं, लेकिन उनमें एक छोटा सा फॉल्ट होता है जिसकी वजह से ये इशू जो है वो बन जाता है बाद में जाके। यहाँ पे अगर आप गौर से देखें पुश रॉड के हेड को, तो यहाँ पे एक छोटा सा आपको घिसी हुई नज़र आ रही है, एक नोकदार पुश रॉड बन रहा है। यहाँ से आहिस्ता आहिस्ता ये जो नोक होती है ये बढ़ जाती है। अब जब ये नोक बढ़ जाए तो होता क्या है, टैपर जो है वो बहुत ज़्यादा ढीला हो जाता है और जब टैपर ढीला हो जाए बहुत ज़्यादा तो टैपर आवाज़ करने लग जाता है। अगर ये इशू बहुत ज़्यादा बन जाए तो हो सकता है पुश रॉड इंजन के बीच में भी गिर जाए, जिससे और भी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। अगर ये इस तरह का इशू हो, आपकी बाइक के पुश रॉड बार बार ख़राब हो रहे हो, तो आपको क्या करना चाहिए। अगर किसी भी बाइक के पुश रॉड बार बार ख़राब हो रहे हो तो उसमें प्रॉब्लम जो है वो इसकी टैपर पट्टी का भी हो सकता है। टैपर पट्टी भी रिप्लेस करने से ये मसला ठीक हो जाता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप टैपर पट्टी भी रिप्लेस ना करें और फिर भी ये मसला ठीक हो जाए, तो फिर आपने करना क्या है, क्रॉनलिफान कंपनी में ओल्ड मॉडल के पुश रॉड आते हैं जिनका साइज़ सेम टू सेम होता है। इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। इनको बेसिकली स्टील वाले पुश रॉड कहा जाता है। ये क्रॉनलिफान कंपनी में आपको मिल जाते हैं अच्छी क्वालिटी के। ये स्टील वाले पुश रॉड होते हैं, ये घिसते नहीं हैं। आप इनको जैसे मर्ज़ी चलाएं, जितना अरसा मर्ज़ी चलाएं, ये ख़राब ही नहीं होते। तो जब भी कभी भी इस तरह का आपकी बाइक में इशू आए तो आपने सिंपली ओल्ड मॉडल वाले पुश रॉड जो है वो आप नए डाल देंगे तो आपकी बाइक का मसला जो है हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। अब पुश रॉड को इंजन में कैसे फिट करना है ये आपको सारी डिटेल बताते हैं। सबसे पहले तो पुश रॉड को नीचे वाली साइड से आपने लुब्रिकेट कर लेना है। लुब्रिकेट करने के बाद आपने पुश रॉड को बहुत ही ध्यान से फिट करना है। जब आपको ये यकीन दहानी हो जाए कि पुश रॉड एग्जैक्ट अपनी जगह पे फिक्स हो चुका है, बैठ चुका है, फिर ही आपने पुश रॉड को छोड़ना है। अदरवाइज़ क्या होगा कि पुश रॉड जो है इंजन के अंदर भी गिर सकता है। और जब पुश रॉड आप फिट कर लें, आपने इधर हाथ रखना है पुश रॉड के ऊपर, या आप इसको यहाँ पे ऐसे पकड़ सकते हैं और दूसरे हाथ से आपने मैग्नेट को घुमाना है। पुश रॉड की वर्किंग चेक करनी है, दोनों पुश रॉड जो हैं वो वर्किंग कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अगर पुश रॉड वर्किंग कर रहे हो इसका मतलब है वो अपनी जगह पे बिल्कुल ठीक बैठ चुके हैं। फिर आपने क्या करना है, पिस्टन को टॉप पोजीशन पे लेके आना है। उसके बाद आपने रॉकर पट्टी फिट करनी है। अब रॉकर पट्टी ये बेसिकली ओल्ड मॉडल बाइक है और इसमें हम न्यू मॉडल की रॉकर पट्टी फिट कर रहे हैं। न्यू मॉडल की रॉकर पट्टी जो है ओल्ड मॉडल में फ़िट हो जाती है। उसको फिट करने के लिए यहाँ पे डावल जो है हमने लगाई है, उसको कट करके दोनों साइडों से कट करके डावल्स लगा लिए हैं। अब इसको हम यहाँ पे फिट करेंगे। अब इसके हमने बोर्ड लगा देने हैं। इसमें पहले ओल्ड मॉडल वाली रॉकर पट्टी फिट थी, अब हम न्यू मॉडल की फ़िट कर रहे हैं। उससे फ़ायदा क्या होगा, टैपर्स की आवाज़ जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अब इसके टैपर्स की एडजस्टमेंट करनी है हमने। टैपर की एडजस्टमेंट करने के लिए एक बार मैग्नेट को हम घुमाएंगे दोबारा से और इसको फिर से टॉप पोजीशन पे लेके आएंगे। अब इसका एक टैपर जो है वो बहुत ज़्यादा ढीला है और एक टैपर बहुत ज़्यादा टाइट है। जो टाइट है इनको प्रॉपर एडजस्ट करेंगे। अब इसकी टैपर की सेटिंग हमने फ़िलहाल के लिए 0.05 mm की गेज के हिसाब से करनी है। जब एक बार बाइक ये स्टार्ट हो जाएगी फिर इसकी एडजस्टमेंट जो है अगर ज़रूरत पेश आई तो फिर कर लेंगे। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।